अस्सलामुअलैकुम जी, क्या हाल है? सब खैरियत से? अच्छा, बोरिंग में कोशिश किया करें जैसे इंची सवा के पाइप होते हैं ना, ये प्योर में इस्तेमाल किया करें, यूपीवीसी हो। तो इसका ये फ़ायदा है कि जैसे वाल्व वगैरह बंद हो जाता है, कोई और मसला हो जाता है, पाइप वगैरह फटते नहीं, कभी निकालने पड़ जाएँ तो सीधे-सीधे निकल आते हैं, डैमेज होने का ख़तरा नहीं है। और जो से 4 इंची की केसिंग वगैरह होती है, ये हल्का भी हो जो चल जाएगा, फ़िल्टर भी नॉर्मल हो तो चल जाएगा। जो से इंची सवा के है ना, बोरिंग के लिए ये बेस्ट होने चाहिए पाइप। पीवीसी पाइप टूटने का खदशा होता है, कभी निकालने पड़ते हैं तो वो काटने पड़ते हैं।